वीरों को नवाजे तो शहंशाह बने और चाहे तो यतीमों को पयंबर कर दे। वालेकुम सलाम प्रादित्या, की गल है? बड़ा घबराया हुआ है, खैर ते है ना? ओ भैन मेरी, दिता खड़ा है इस घर विच सब दी मंगे खैर, ना किसे नाल दोस्ती ते ना किसे नाल वैर। गल यही भैना, भी अकबर खान की अपील मंजूर हो गई है ते ओ अजी जेल विच रिहा होके वापस पिंड आ रहे हैं। जेल जान वाले ते एक ना एक दिन वापस आ ही जाते ने, पर जेड़े मौत दियां सरहदां पार कर जान उन्हां दी ते सिर्फ याद ही रह जांदी है। ए रब दियां कुदरतां ने पैण बालो, पर जुल्म करन वाला भी कदे सुख दा साह नहीं लै सकदा। जे अकबर खान ने तेरा सुहाग बर्बाद कीता सी, चौधरी अकबर खान, भैन जानो दा ते बड़ा ही अफसोस। रब दा लख लख शुक्र है कि तुसी अपनी कैद पूरी करन तो पहले ही आ गए। चौधरी सरवर होरां नूं अपील करन ते कोई कसर नहीं छड्डी। चलो भाई फिर हुण चलिए, इन्हां नूं आराम करन दिओ। चलो भाई चलो। मां दा परछावा उलाल लई सब तो वड्डी नेमत है भरा अकबर खां। तकदीर दा लिखिया कौन मिटा सकदा भैन शादा, हुण ते मैं उहदी इस निशानी नूं अपने सीने नाल ला के रखांगा। इन्हें दी मां कभी याद नहीं आन दिया। औलाद नूं भी भुगतनी पैंदी है। अल्लाह दित्या। अकबर खान, तू ये गल रात दे हनेरे विच अपनी डुबी हुई तकदीर दे तारियां तो पुछी, तेनूं इस धंधे विच की मिल गया? मिंबरी किसे नूं मिल गई ते घर तेरा उजड़ गया, दोवां घरां दे दीवे बुझ गए ने। तू इधर परेशान है, उधर बालो दी जिंदगी नूं रोग लग गया। की गल है, तुसीं बड़ियां ही डूंघियां सोचां च पए होए आ। की दसां, अकबर खान जेल नूं छुट के आ गया, उस कमीने ने मेरे सिर तों सुहाग दी चादर ते ला दित्ती सी, हुण किधरे मेरी गोदी खाली ना कर देवे। जदों दे वोट पए ने इस पिंड दीआं रौनकां ही मुक गईआं ने। रौनकां वोटां नाल नहीं मुकियां, बल्कि इत्थों दे लोकां विच इंसानियत ही मुक गई है। इन्हां दे हथ लोह विच डुबे हुए ने ते दिलां विच कदूरतां भरियां होईआं ने। सभी खैर करे। मसला गल किधर? आप त्रिगामी, तैनू साह क्यों चढ़ाया? साह चढ़े बारे तू सुनना नू। की गल है गामी, आखे टन चढ़ गया? हां मैं जावा। जा पुत्र, बहुती दूर ना जाई ते नाले घर छेती आवी। अच्छा Thank you.
ਤੂੰ ਲੜਦਾ ਰਹਿਣਾ ਚੱਲ ਦਫਾ ਲਾ ਗਮ ਚ ਮਾਈ ਫਜਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬਾਲੋ ਕੁਵਾਰੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਰਹਿ ਤੇ ਵਿਆਹ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਤੇ ਐਵੇਂ ਬਹਾਨਾ ਹੀ ਸੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਤੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਗਈ ਹੋਵੇਂ ਨਾ ਕੀ ਲਈਦਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਔਰਤ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਮੰਨ ਜਾਂਦੀ ਏ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ ਓਏ ਜ਼ੋਰ ਵਾਲਾ ਵਕਤ ਤੇ ਲੰਘ ਹੀ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤੇ ਕੋਈ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਕਹਾਣੀ ਪਾਓ ਅਜੇ ਵੀ ਡੁੱਲਿਆ ਬੇਰਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਵਿਗੜਿਆ ਮੈਂ ਬਾਲੋ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੇਰੇ ਮਨ ਦੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਨਾ ਨਾ ਕੀ ਲਈਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਖਾਲੀ ਬਾਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਧੀਏ ਇਹ ਚੂੜੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਸਨ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਤੇਰੇ ਲਈ ਲਈ ਜਾਵਾਂ ਚੂੜੀਆਂ ਤੇ ਸਵਾਗਤਾਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮਾਈ ਫਜਾ ਤੇਰੀਆਂ ਨਾ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਰੋਗ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬੇਵਾ ਹੋ ਜਾਣ ਨਾਲ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਸਦਰਾਂ ਤੇ ਬੇਵਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜਵਾਨੀ ਦੀਆਂ ਰੀਝਾਂ ਤੇ ਸਿਰਫ ਮੌਤ ਨਾਲ ਹੀ ਮੁੱਕਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥੀ ਕੁਆਰੀ ਸਵਾਗ ਦੇ ਲੂਹ ਨਾ ਰੰਗੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਵਿਆਹ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੱਜ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮਰ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹਰ ਪੈਰ ਤੇ ਸਹਾਰੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਰੰਡੇਪਾ ਤਪਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਹੀ ਧੀਏ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਠੰਡੀ ਛਾਂ ਲੱਭਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਕੋਲੋਂ ਠੰਡੀ ਛਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਮਾਈ ਫਜਾ ਉਹਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਬੋਰ ਜਿਹੜੇ ਪਰਛਾਵੇਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗਰਮ ਦੁਪਹਿਰਾਂ ਭੁੱਲ ਜਾਵਾਂਗੀ ਜਿੱਦ ਨਾ ਕਰ ਬਾਲੋ ਐਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਇੱਕੋ ਕਿਸ਼ਤੀ ਦੇ ਸਵਾਰ ਹੋ ਤੇਰਾ ਫਿਰ ਕੱਜਿਆ ਜਾਏਗਾ ਉਹਦਾ ਘਰ ਆਬਾਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਜੇ ਕਾਰ ਆਇਆ ਤੇ ਹੱਥ ਚੁੱਕਣਾ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਦੀ ਛਿੱਤਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਮਾਈ ਫਜਾ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਬਾਲੋ ਨੂੰ ਮਨਾ ਕੇ ਆਏਗੀ ਓ ਯਾਰ ਔਰਤ ਆਪਣੇ ਸੁਹਾਗ ਦੇ ਕਾਤਲ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਿਆਹ ਦਾ ਜੋੜਾ ਪਾ ਕੇ ਆ ਜਾਏ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਮੀਆਂ ਦਿੱਤਿਆ ਵਕਤ ਬੜਿਆਂ ਬੜਿਆਂ ਦਾ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਬਈ ਆਪਣੀ ਸਮਝ 'ਚ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਈ ਬਈ ਤੇਰੀ ਸਮਝ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ ਮੀਆਂ ਦਿੱਤਿਆ ਜੇ ਭੈਣ ਦੇ ਵੱਟੇ 'ਚ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰ ਲੈਂਦੋ ਤੇ ਅੱਜ ਇਹ ਗਰਮੀ ਖੁਸ਼ਕੀ ਤੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਨਾ ਝੱਟ ਉਹ ਭਾਈਆ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੇਗੈਰਤੀ ਦੇ ਵਿਆਹ ਨਾਲੋਂ ਤੇ ਬੰਦਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਕੁਆਰਾ ਹੀ ਰਹੇ ਤੇ ਚੰਗਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਗੁੰਮ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਿਸਾਲ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦਾ ਮੀਨਾਰ ਬਣ ਕੇ ਚਮਕਦੀ ਰਹੇਗੀ ਹਾਏ ਜੇ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਉਹ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੀ ਜਵਾਬ ਲਿਆਈ ਹੈ ਉਹਨੇ ਤੇ ਸਾਫ਼ ਲਏ ਮੇਰੀ ਡਾਡੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਸੂ ਨਾਲੋਂ ਨੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਸੂ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂਗਾ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੂਫਾਨ ਅੱਜ ਕੱਲ ਉੱਠ ਰਿਹਾ ਭਰਾ ਦਿੱਤਿਆ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਘਬਰਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਤੂੰ ਤੇ ਐਵੇਂ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਦਿਲ ਪਿਆ ਮੈਲਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਓਏ ਪੁੱਤਰਾ ਜਵਾਨ ਬਣ ਤੇ ਉੱਠ ਜਾ ਕੇ ਖੇਡ ਉੱਠ ਜਾ ਵਾਸੇ ਅੱਛਾ ਵਾਸੇ ਕੇ ਹੇ
ख्याल रखी जे कि मेनू मार पैन लगे ना तो मदद असि पहुंच जाए। हाँ इंशाल्लाह मैं नहीं आऊंगा। चल तू चल तो तेनू अड्डा चुके। मेरे जो लैन देन का खरा ते ताबेदार बंदा ते सारे पिंड विच तुसी मोमबत्ती भी बाल के लबो ना ते नहीं जे लबना। मैं के जी वाकई नहीं लबना और जी पैदा ही नहीं होना। ओ जी सवाल ही नहीं पैदा होंदा। ओए कमी कौन है उचके? ओए की कही चौधरी साहब तुसी ताडे नाल बदतमीज बंदा केड़ा सी? ओए इनन की सबक पढ़ा रहे हैं चौधरी साहब? कुछ अकल नु हाथ मारो। मेरे जब बेवकूफ ते अनपढ़ बंदे ने की सबक पढ़ाना है? मैं ते आवल ते दा कदा पढ़ रहा क्यों जी? चलो जाओ तुसी कर जाओ। आहो जी जाओ जाओ। रिश्तेदारी दा मामला जो होया ए तुहाडे ताए दी धी भैण ते ओ चाचे दी धी भैण। ओए भैण होएगी तेरी ते नाले तेरे प्यू दी। मेरी ते ओ ताए दी धी है। ताए दी धी चलो फिर भी बहरहाल भैण ते लगे ना। आओ चलो चलिए पहले उधर की बिटर बिटर तक नहीं है। चल इधर। अच्छा ते ए गल मैं भी आखा मेरी बिलो दस दस कि रहन लग पई। नी मदता पीती है चुपचाप ही चक्कर चला ले। ते होर गल विच टोल पा के टंडोरा पिटदी कि मुझे किसी से प्यार हो गया। मैं क्या है किसी ने पता ना लगन दई। नहीं ते लोकां ने तेरे गल च रस्सी पा के ते डुग डुगी वजा के तेरे कोलों ओदे दार दी रकम वसूल कर लेनी है। लोकी ते ओदे खड़ के उहनूं बदनाम करदे ने। ओह ते बेचारा बड़ा सीधा साधा है। आहा बड़ा ही सीधा साधा ते आका बाका है। मैं क्या सारे पिंडों नूं लुट के खा गया ते जिधर जाओ यही कहंदा फिरदा है। दो रुपए टूटे होंगे। अच्छा हुण जुबान दंदा थले लैके ते सौं जा। सौं गए ताबियादार जी। ताबियादार आ मां जी ते 7 रुपए जेड़े पहले ले सन ओ ते वापस कर। कसमे खुदा दी बड़ी सख्त लोड़ है। मेरी जिंदगी ते मौत का सवाल है। तेरी मामूली जी रकम एक जान बचा सकती है। बरकत वाली है माई बरकते एदी बेरहम न बन। तेरी रहम दिली दे चलते एस पिंड दे बच्चे बच्चे दी जबान ते ले दे। पर मैं तेनू किथों दवा? मैं ते बड़ी उम्मीदा लै के आया था। मेरी उम्मीदा ते पानी ना फेर। दे तेरिया गल्ला सुन के ते उन्हों गल्लां तो यकीन उठ जांदा है जेड़े लोकी तेरे मुतलक करदे। पता नहीं ए लोग मेरे वैर क्यों पै गए ने। हालांकि मेरे जो लैन देन दा खरा आदमी इस पिंड विच कोई पैदा नहीं होया। तू हुण चाहना की है? मैं सिर्फ 2 रुपये टूटे हुए। पहला ए दस किन्ने क दिनां तक मोड़ दें?
बस सत्ता कुदेना दे अंदर अंदर मिसाल दे तौर पे पीर मंगल बुध जुमेरात जुमा हफ्ता इतवार फटाफट कर मेरा दिल पिया कटदा है जे ठहर जा साबरन ते आ लेंगे साबरा साबरा बेगम इधर से बड़ी नसीबा वाली होती है खबरदार खानो इनू हाथ लाए तो मैं तेरे हाथ तोड़ देंगा क्यों तेन अपनी भैन का बड़ा सेक पहुंचे ओए मेरी नहीं तेरी भी भैन है खानो पिंड की एक धी के सिर तो दुपट्टा पिंड के सब भरावों की इज्जत का सवाल होंगे खुश करो अफसला कि गल पिया करना ओए मैं उस बेगैरत गल पिया करना जिन्हें अपने पिंड की इज्जत मिट्टी मिलान की कसम खाधी हुई है लै फिर तगड़ा हो जा बेबस औरत की इज्जत में हाथ पाया क्या लै जाए इनू शायद आज तो बाद भैन के रिश्ते की पछाण हो जाए क्या गुंडा बनी फिर यारा किथे आ सिंह पछाए ने अखियां लानी ना ते मुड़ पछतानी ना मुहब्बत दुश्मनी दिया सारिया कंधा ढा दे दिए गामी प्यार वो रोशनी है जिद ख्याल के सारे हनेरे दूर हो जाते ऐ तो ठीक है यार पर अकबर खान इस पिंड में साडा सब तो बड़ा दुश्मन है पर सानू अकबर खान को नहीं उसके भतीजे खानू को खतरा है खानू और खानू का की है वह तो वह आवारा गर सांडे जी हर चौंक जुतियां पैदा ने लै फिर पुत्रा असी तो अज बिस्मिल्ला कर दी जे अंशाला ना ना आँगी तो मैंने तेरी एक जी बूसी दी सौ मैं उन्हें जान ही मार देना कोई यह गल सी तो फिर तू मैं क्यों नहीं बुलाया मैं वह नाम और निशान मिटा देना सी मैं उन्हें इहोजिया मारना सी इहोजिया मारना सी तो एक एक पुरजा बखो बख कर देना सी मैं क्या मैं हूं ही वो निबल आऊ और बह जा वड्या भलवाना मासी मेरे वर्गा सुला कुल तकरा कुल बंदा तो पिंड पैदा ही नहीं होया मैं ते बाबे दीने दे पेदू दी गल क्या करना जिन्हें आज एक टकरा फसल दे मारिए ते कल दो टकरा मैनू काट मारेगा हाय मैं मार दी इतने बहुत ही सट नहीं लगी पुत्र नहीं नहीं मां कोई ऐसी गल नहीं मैं अज बाबे नाल जाके गल करनी है ते ओदा बंदोबस्त करानी है अफजल का बंदोबस्त करना ही पेगा वो तो हदों वधदा जा रहा चाचा उन ते पिंड की इज्जत का कोई ख्याल ही नहीं है रात जांदियां कुड़ियां नूं छेड़दा है जे मना करिए तो लड़न वास्ते तैयार हो जाता है वह लड़न वास्ते तैयार हो जाता है कि तू चिट्टे दिन सच में झूठ बनाने वाले मैं तेरे गल तों पट्टा नहीं लाना देखो मैं किड्डा बुरा लगता है तू भी शरीफ आदमी है तो मैं भी शरीफ आदमी हूँ देख वाले की कहे कि वेखो किड्डा बदतमीज बदलिहाज बदमिजाज से वाहियात आदमी है जिन्हें एक शरीफ आदमी गल में पटका पाया है अच्छा तू मेरे वादा कर कि जे मैं तेरे गले चो पटका ला दिता तो तू नठेगा तो नहीं और मैनू किसी पागल कुत्ते ने वड़ा कि मैं में नाश्ता फिरूंगा अच्छा एल दस की दसा चौधरी पल्ले एक पैसा नहीं हैगा सवेर का भुखा वा दो बारी गश खादा पर रोटी नहीं खाधी तो कोई योजा मोमन प्रा नहीं मिलिया जरा यह गल कहता कि पुत्र गामी खबर कर तेरी भुख मेरी भुख मैं क्या एक दो रुपये तुते होंगे ओ पर मैं तेरे ते इतबार किवें करा बेतबारा ना बन इतबार ने चौधरी मैं बड़ी वड्डी तकलीफ ही सी अच्छा एल फर दो रुपए पर छेती पहुंचा दई तुसी फिक्र ही ना करो ए पैसे समझो तुहाडे खीसे ने ते नाले तेरा खीसा ते मेरा खीसा कोई दो ते नहीं ओए वादा कर पहुंचाएगा कदों अब मेरे को फजूल गला सुनने की फुर्सत नहीं मैं अपने यार अफजल मिलने जा रहा मैं क्या कमाल है राह जाने रोले भी मारनी है मैं क्या तो खानू नाल ना लड़िया कर उन्हें कार जाके अब्बे को तेरी शिकायत की थी और कुछ उन्हें भी अकल दिया कर ते नाले जरा उड़ा हुए ना कुछ आप भी अकल सीखने की कोशिश कर मैं क्या तेन अकल की गल दसी तू हो रही पास टुर पी मैं जिसे एडी अकल की गल दसी हो थोड़ी जिनी अकल की गल हो दस दी जा अपना काम कर कली कुड़ी वेख के मगर ही लग गया ते जे मैं रौला पा दिया कि तू मैं कल्या वेख के चक्कर दे रही है तो फिर की बने हाय तौबा तौबा मैं तो अपनी भैनदारी नहीं वेखन आई था हाय तौबा तौबा ते मैं कोई डांस स्कूल चा लैन आया मैं अपने भरा गामी नु लभन आया गामी नु लभन आया दारी नु लभन आई है अशके भाई अशके लुक लुक के प्यार दियां पिंगां बताई जाओ ते तो रौला पाई जाओ
तू मनुषा केड़े वेले आ गया दुर फिटे मुंह तेरा अज तुसी पे कर छक दियो पीए जीवा माठी बीमार हो गई थोड़ी जी कनक सी मैं सोचे आपे छड़ लवा ते नाले बंदा काम करदा सोना लगदा मेरा ख्याल है हुण तुसी मां दी डोली लै ही आओ अज अफजली नहीं मानदा ओ एक बारी हां करे ते मैं सौ बारी डोली लैं ऐ गल ठीक है डोली सौ बारी आनी चाहिए डोली आन जान च रवे ते मुंडा तीन महीने बाद दी शक्ल ही ना वेख सके लो आहो तू अपनी मां दी बड़ी हमदर्द है जे असी अपनी मां दे ताबेदार होना तो साडी मां दा हुक्म होना पीए मैं ते एहो जी नूं चाहीदी जिहदी अकल ते शकल दोवें सोहणियां होण किसी कुड़ी की दस से तक शमो है ताजी गुलाबी बैदी इन्होंने जड़ी मर्जी है कुड़ी चुन लो खैर ना कुड़िया तो सारिया चलिया मैं क्या पिंड च बस एनिया कुड़िया ने होर कुड़ी कोई नहीं होर जेबी है दारी है शाल है पर उन्होंने विआह करन दा इरादा कोई नहीं अच्छा नहीं नहीं मैं तो अपनी भैन के पिंडों ही डोली लियावांगी इस पिंड विच ते वटे तो सब कुछ रिश्ता ही नहीं करता तो फिर किसी अगे चोली फैलाउण दा फायदा तिया वाले घर लोकी चुदे ने चौधरी अकबर हां मैं भी सवाल ही बन के आया तुम गल तो करो तू तो जानना मैं हैबतपुर का यह मेरा पुत्र खैर नाल दस जमात का पास है ते नाले अठ मुरबे साड़ी जमीन भी हैगी है जो मैं तेरे घर जंज लैके टुकांगा पंजा तोले जेवर ते पंजी जोड़े कपड़िया दे लैके आवांगा भाई गल तो ठीक है मुंडा दस जमात पास है तो भाग तैनू क्योंकि मुंडे ने तेरा कुआना मेरा नहीं जे जमीन तेरी अठ मुरबे वे तो हल तेरे वगड़े ने मेरे नहीं बाकी रह गई कपड़े से जेवर की गल वो इस करो आके तेरे घर चले जाने को मैं रख लेने तू गल कर मेरे मतलब की मास का पुत्र ले जाओ ते मास का पुत्र ले जाओ कोई अकल की गल कर बुढ़े बारे तेरी मत क्यों मारी गई है मत मेरी मारी गई है कि तेरी बल्ले बई बल्ले ती पाल पोस के जवान करके तेरे हाथ बढ़ा दिया कि आप बुढ़े ले बैठ के हाथ सेका तू बड़ा सियाणा लोगों दिया सोचा चंद सूरज तक पहुंच गई ने पर थोनू अजे झूठिया रस्मों तो छुटकारा नहीं मिलता तुसी रिश्ता लैन आए हो कि मेरे खिलाफ का सबक पढ़ाना आए हो ये तो साढ़े प्यू दादे की रस्म है मैं कोई नवी गल नहीं की नवीं गल सोचो तो तुहाड़ी तकदीर ना बदल जाए पर रोना तो इसे गल का है कि तुसी अखा मीट के पुरानिया गल्ला मन लेंदे हो ते कन खोल के नवीं गल्ला नहीं सुनते गल है सरकार हुणे ख्वाबां ते ख्यालां दे महल बनाने लग पे हो ख्वाबां ते ख्यालां दे महल बनाने दा इस पिंड दी किसी भी धी नूं हक नहीं सानू ते अपनिया जाग दिया अखा न अपनिया बर्बादिया के तमाशे वेखन की इजाजत की गल है कुछ मैनू तो दस की दसा जिमें इस पिंड की हर धी अपने बाबे को पिछड़ गई मैंने साफ साफ दस की गल है तेरे वास्ते तो मेरी जान भी हाजिर है मेरे प्यो ने मेरी जिंदगी का मुल ला दिता है हूँ मेरी डोली इतों उ ले जा सकता है अपनी धी भैन के जनाजे को कंधा दे के साढ़े घर छड़ जा बच्चे का रिवाज इस पिंड की पुरानी रीत शाला पर मैं कसम है अपने पैदा करने वाले दी मैं अपनी जान दे दूंगी पर तेरे ना कोई ज्यादती नहीं हो जाएगी बत्ता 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 मार अकबर खान ने सिर विच मेरा मगज क्यों खा रही है बे मैं जे तेनू शाला दी गल दसी है और शाला नु छड परा तू अपनी गल कर जिस सबब नाल मिली पई ते आ कुछ प्यार मोहब्बत दी कहानी पा ली कहानी तू कल्ला ही पा मैं ते अफजल नूं लब्भण चली आ खैर ते सही केड़ा अफजल ओ चक्का ओए ओ बड़ा कटिया किस्म दा बंदे ही ओदे पिछे ना जाए नहीं ते कोई नवां ही चक्कर चल जाएगा समझ गई है नहीं समझी बे मेरी भैन दी जिंदगी ते मौत दा सवाल है मैं अफजल नूं जरूर मिलांगी फर्ज कर जे तेरी भैन इन्ना लीला हो गई ते फिर मैं भी जान दे देंगी बाकी ते जान दे देंगी मैं ओदे बगैर जिंदा नहीं रहांगी ख्याल ते बड़ा सुथरा है तेरा वैसे मैं भी तेरे बगैर जिंदा नहीं रह सकता मैं क्या दारिये जे वाकई असा दोवे ही मर जाने ते आ फिर जींदे जाने एक हैप्पी किस्म दा गाने गा लईए किथे चली गल तो सुन दारिये मैं क्या
ए दारिये ए हुस्न तेरा दिन चार तेरा दिन चार अड़िए लुट ले मौज बहार ए हुसन तेरा दिन चार अड़िए लुट ले मौज बहार निमिनता करदा ता बेअदार निमिनता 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 करदा ता बेअदार बंदा अजकल बिल्कुल वेला पैसा नहीं हो पल्ले जी कर दाए तेरी गली विच ला बैठा दई पल्ले अलो भाई पल्ले मिसाले जी कर दाए तेरी गली विच ला बैठा दई पल्ले नीला बैठा दई पल्ले उथे बैके करा पुकार नठिया में अंदरों बार पसीना होवे ठंडा थार पसीना होवे ठंडा थार समझ ले मन जा अड़िए मन जा पहला छट दे कर जा लेना बंदे दा पुत बन जा वे बंदे दा पुत बन जा मैनू दे दे प्यार ते कर इस बार एक दूनी दूनी दो दूनी चार ओ एक दूनी दूनी दो दूनी चार पर पंजे उंगला एको जियां नहीं हुंदियां चाचा इस पिंड च मेरे जा गैरतमंद भी रहंदे ने जेड़े बट्टे दे साग नु दुनिया दी सब तो वड्डी बेगैरती समझदे ने खुश रहो जवाना रूर राजी कर दिता ही मैं आया था पर खाली चोली टुर चलिया था ए गल ते मैं फिर तुहानू खाली चोली वापस नहीं जान देंगा मैं अपनी मुंह बोली भैन का रिश्ता तुहाडे पुत्र नाल बगैर वटे तो करांगा जवाना एक बारी फिर कहो इस पिंड दे लोग तेज आवाज नू सुनन लई तरस गए और तो फिर नेक काम च देर नहीं होनी चाहिए मेरे वालों तुसी अगले जुमे गंज लैके आ जाओ आहो बाबू जी जरा पड़ना चौधरी साहब मेरे वालों भी तुम शादी की मुबारक होगी खैर मुबारक खैर मुबारक मैं क्या एक दो रुपये दिते होने दुर फिटे मु तू की करना दो रुपया शादी तो खुशी मिठाई नहीं खानी और मिठाई के पुत्रा हम सारे पिंड नु खवावे बाबू जी साढ़े को भी दो रुपये टुटे नहीं होंगे और रहन दो जी रहन जाओ दुर फिटे मु तेरा अच्छा असि फिर हूं चलने अच्छा जी अच्छा हाय मैं तेरे कुर्बान जरा मेरे वाल कर ध्यान देख दुलिया मिट्टी का चुलिया तेनी तकलीफ की है मेरी तकलीफ पूछना चाहनी है ते ऐसे आकर गल कर पर मैं जानना तू बड़ी बुजदिल है मेरे बराबर खलो के गल नहीं कर सकती बल्ले वे शाह ब्रामा ले हुन गल कर मैं ते आ गई हां ते हुन किथे चले आवे बड़ी बहादुरी विखान लगा से जरा बराबर होके गल करन लगा मैं क्या जिया बेकरार है आई बहार है हाय हाय वे दुलिया तेनू की हो गया बड़ा सख्त प्यार हो गया बल्कि प्यार दा बुखार हो गया
मैनू जदों भी एक दौरा पैंदा मैं अपने बस च नहीं रहिंदा। वे चलिया तू ते मर्द है ते मर्द प्यार दी गल करन लगा कदे भी नहीं चकदा, पर मैं ते एक मुटियार हां, ओ मुटियार जेड़ी अपने दिल दी गल कदी भी जुबान ते नहीं लिया सकदी। मालूम होंदा है तू भी मेरे प्यार विच गोते खा रही है, ओए मैं कुर्बान, चल फिर दो चार मिठिया मिठिया गल्ला ही करिए। दो चार गल्ला करन दा की फायदा है, जिथे इंसान प्यार करे उथे उन शादी भी कर लेनी चाहिए। मैं फिर आज ही सिरा बन के आ जावा। ना दुलिया एडी छेती नहीं, मैनू राती ख्वाब विच मेरी मोई हुई मां मिली सी ते ओने मैनू नसीहत कीती सी कि जिन्ना चिर ओदी कवर दी मिट्टी ना सुक जावे मैं शादी ना करा। ते फिर हुण साडा की बनेगा? तू फिकर ना कर, मैं ओदी कवर ते जा रही हां, कदी ना कदी ते मिट्टी सुक ही जाएगी। ओ मैं क्या, ठहर जा। दारी साहब ये तुसी की कर रहे हो? एहो ते मेरी मां दी कबर है। इन्ना लल्ला है। मैं चाहनी है कि जल्दी तू जल्दी शादी कर लवा, पर मां दी रूह नु खुश करना भी तो जरूरी है। बिल्कुल, मैं ओदी कबर नु सुका रही हां। तेरे नाजुक ते खूबसूरत हाथ इस काम नु छेती नहीं कर सकते, मैनू तेरे नाल प्यार है ते शादी करन लई इस कबर नु सुकाना मेरा फर्ज है। ते मैं फिर जावा? अच्छा जा, पर आंदी जांदी रवी। ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਸਿਰ ਕੱਚ ਕੇ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਫਖਰ ਨਾਲ ਉੱਚੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਵੱਟੇ ਦੇ ਝੂਠੇ ਰਿਵਾਜ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮੇਰੀ ਧੀ ਡੋਲੀ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੈ ਸਕਦੀ, ਉਹ ਜਿਉਂਦੀ ਲਾਸ਼ ਬਣ ਕੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਖਲੋਤੀ ਰਹਿੰਦੀ। ਮੈਨੂੰ ਅਫਜ਼ਲ ਦੀ ਮਾਂ ਹੋਣ ਤੇ ਫਖਰ ਹੈ, ਉਹ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਹਰ ਝੂਠੇ ਰਿਵਾਜ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਦੇਵੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਭੁਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਓਏ ਤੁਸੀਂ ਰਿਵਾਜਾਂ ਦੇ ਝੂਠੇ ਬੁੱਤ ਪੂਜ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨ ਕੋਲੋਂ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਤੇ ਸ਼ਰਾਫਤ ਖੋ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਸਾਡਿਆਂ ਸੀਨਾ ਵਿੱਚ ਚੂਹਾਂ ਤੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਨੇ, ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਤੇ ਜੱਲਾਦਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਨੇ। ਵੱਟੇ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਰਸਮ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਜੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਬੱਲੇ ਹੋਏ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ੌਰਾ। ਓਏ ਆਪਣੀ ਧੀ ਦਾ ਮੁੱਲ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਈ, ਹੁਣ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਉਸੇ ਰਾਹ ਪਾਉਣ ਲੱਗਾ। ਜ਼ਬਾਨ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਬੋਲ, ਤੂੰ ਇਸ ਵਕਤ ਪੰਚਾਇਤ ਵਿੱਚ ਖਲੋਤਾ ਹੈ। ਓਏ ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਸੂਲੀ ਤੇ ਵੀ ਸੱਚ ਬੋਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲਓ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਹਾਲਤ ਅੱਗੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਚੁਕਾਂਗਾ। ਤੂੰ ਪੈਂਚਾਂ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਓ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਅਕਲਮੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬੇਵਕੂਫਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਓਏ ਗਾਮੀ, ਓਏ ਗਾਮੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ। ਚਾਚਾ ਚੋਰ ਭਤੀਜਾ ਡਾਕੂ, ਮੈਂ ਇਸ ਚੋਰਾਂ ਦੀ ਪੰਚਾਇਤ ਦਾ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਾਂਗਾ। ਮੈਨੂੰ ਫਖਰ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੂੰਹ ਬੋਲੀ ਭੈਣ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਵੱਟੇ ਦੇ ਬਗੈਰ ਕੀਤਾ ਵੇ। ਦਾਰੀ ਜੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਇਹਦੇ ਚ ਕੀ ਸ਼ੱਕ ਕੇ ਬਾਉ ਸਾਹਿਬ? ਮੈਂ ਗਿਆ ਅੱਜ ਫਿਰ ਦਾਰੀ ਨੂੰ ਲੱਭਦੀ ਫਿਰ? ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲੱਭਣ ਆਈ ਸੀ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਗਲਤ ਸਮਝੀ ਪਾਤੀ, ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗ ਲੈ, ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗ ਲੈ, ਤੂੰ ਜੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਨਾ ਨਿਗਾਵਾਂ ਦੇਣ ਛੁੱਟੀਆਂ, ਤੂੰ ਪੱਲਾ ਨਹੀਂ ਛੁੜਾ ਸਕਦਾ, ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗ ਲੈ। ਪਿੱਛਾ ਹੱਟਣਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਯਾਦਾਂ ਚੰਨਾ ਖੇਰੀਆਂ।
चन्ना तेरिया ते कोई नी भुला सकदा जदों तक ना निगावां देवे छुट्टियां तू पल्ला नहीं छुड़ा सकदा मेरी अख तो इजाजत मंग ले बड़ी जरूरी पर गल करनी जाओ भी तुम मैं जरा गामी की गल तो सुन लवा जाओ तकदा जी मेरे वाल की मैं तक दो और चौधरी साहब को काम की भी गल कर दिया करो दुनिया कोई काम नहीं चलो पागलखाना इकट्ठा किया है चौधरी साहब वहां भी की गल है चौधरी साहब और कोई गल तो कर एक दो रुपये टुटे होंगे ओए बड़ी पर्दे वाली गल करन आया थे मेरे ख्याल च बड़ी पर्दे वाली गल है दो रुपए टुटे होंगे चौधरी साहब मेरी पग में मिट्टी विच रोल के मेरी इज्जत को हाक मिला के तालू की लगे दसो तुम लगे की है आखिर गरीब की आवन का भी कोई मुल होता है तुम नहीं पता हूं तो दो रुपये दे दे यार बड़ा चीज है तू ले फड़ दो रुपए एक गल सुन और जा हम फुटा खा साबे दा रहे हैं भाजी साबे दा रहे हैं भाजी खुदा बख्शा तू बड़े ही सुखी ते खुश नसीब है कि तेरिया अखा की रोशनी बुझ चुकी हुई तू पिंड वाले की बेशर्मी दे ओ हनेरे नहीं वेख सकता जिदे विच गैरतां ने कई चंद डुब चुके ने ओ पर तू केड़ा है पैरां दी चाप पछाणन वालिया अपने गामी दी आवाज भुल गए आ गामी की आना ते की जाना खुदा बख्शा
मैं तो हूं इस पिंड विचों हिजरत करके जा रहा हूं, क्योंकि इतने मेरे जय हमदर्द आदमी का जिंदा रहना बहुत ही मुश्किल है। पर होया कि ये ऐ पूछो कि की कुछ नहीं होया। मिसाल के तौर पे माई फता में ले लो, उस गरीब ते यतीम दी हालत बीमारी नाल बहुत खराब हो चुकी है, तो साढ़े पिंड विचों किसी ने इन्नी तौफीक नहीं कि उस बिचारी का इलाज करा सके। तो ठीक कहने, अजकल कोई किसी का नहीं, पर मैं तो खामोश नहीं रह सकता, मैं उसका इलाज जरूर करावगा, भावे मैंने पिंड पिंड ते गली गली उधार मंगना पवे। तैनू किसे उधार नहीं देना, सुनी है तू लोगों को उधार लेके ते वापस नहीं करता। सुनी सुनाई गल ते एतबार करना बेवकूफ ते खोते लोगों का काम है अकलमंद बंदिया। ते नाले तैनू पता है कि चंगे ते दूरअंदेश बंदे दे मुतलक भैड़ियां अफवाहां उड़दियां ही रहिंदियां ने। गल ठीक है, ए ले एक अन्ने दी कमाई, शायद उसे किसे कम आ जावे। मैनू ज्यादा जज्बाती न कर, खुदा बख्शा जे तू रुपए देने ही ने तो सिर्फ दो रुपये टुटे ही दे दे, बाकी रुपए मैं पल्यों पालांगा। ले गामी, खुदा तेरी नियत विच बरकत पाए। इंशाल्लाह साडे दोवां दी आकिबत सौर जाएगी। सलाम अलैकुम। ओए पुत्रा, मेरा नाम है चौधरी टिच, जेड़ा मेरी रकम ना देवे मैं ओदी रूह लेना हुंगा ही टिच। की गल है ओए, इदू की फाइल आया है? चौधरी जी, साडे इना बंदिया ने मेरे कोलों पांच पांच रुपए उधार दिते ने, जेड़े मैनू हुण टिच नहीं दिते। ओए चमचो, तानू शर्म नहीं आंदी? लोकां दा उधार खा के साडी कट्टी लड़ांदे हो? जो चौधरी दा माल साढ़े को सहर खान जोगा पैसा भी नहीं है, पैसे दो तो असं गद्दा लाइए। और बड़ा मूह फटे तू, निबड़ा ना तेरे नाल भी, पहले मैं जरा चौधरी टिच नाल निबड़ लवां। लै भाई चौधरी, और लै मियां, और दे चौधरी हो माल। बड़ी मेहरबानी चौधरी जी, असि भी ताडे भरोसे दिते सन। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। चौधरी साहब, सलाम अलैकुम चौधरी जी। सुना पराठे च दुपहरी दुपहरी कदरों लगा रहे? ओए छे महीनों तो बाद खानू दे चमचिया को बड़ी मुश्किल रकम वसूल करके आया। वाह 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 वाह, भाई जवाब नहीं, भाई लोगों को रकम वसूल करने में तेरा जवाब ही नहीं है। बस एक मैं हाँ जिन्हों कोई अन्ना भी नहीं मिले, जिसे को उधार मंग लेंदा, फिर मजबूर होकर तुहाडे वाल ही आना पिया। एक गल मुश्किल हो गामी, मैनू लोगों बारे चक्कर ना दे। चक्कर? फिर अपने जिगरी बुजुर्ग नू चक्कर? तोबा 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 तोबा, और मैं कौड़ा होके मरना? वैसे तानू यह गल नहीं सी करनी चाहिए, तुसी मेरे वकार से हमला किया। चौधरी तू यकीन कर लै कि मैं सत्तां दिनों के अंदर अंदर तैनू पैसे मोड़ देंगा। ओए पुत्रा, मेरा नाम ही चौधरी टिच, जिहड़ा मेरा माल ना देवे मैं ओदी रूह लैणा मैं खिच। पहले दो रुपये दे कद। बारे च भावे तो रूह खिचिए तो भावे रेड़े खिचिए, सानू की गल दफा हो। ए की कहिए? और मुझे मारे और शूट मारा है। दे गामी, दे हुन की नू मारे ही, अगे सारा पिंड तेरे को तंग है, हर एक नू लुक के खा गए। ए आज मैं बहुत खुश हां दारिए, आज मैं चौधरी टिच को दो रुपया उतारे खिंच लेने। ओ चौधरी टिच, जरा सप दे सिरों कोटी भी नहीं छड़दा। वे उधार ते ले लेनी, पर लोका वांगू ओनू भी ना लमका दे। ओदा नाम है चौधरी टिच, जेड़ा ओदा माल ना देवे ओदी रूल लैंदा है खिच। ओए ओए ओए, तू मैनू की समझ नहीं चली ना होवे ते, और तेरी दुआ नाल मैं भी चौधरी टिच को कट ली चढ़ नहीं, मेरा नाम ही गामी है गामी। पर तू लोगों को पैसे उधार ही करने वास्ते लेना है? वाह मेरे भूलिया पंछिया, तेन हाली तक इस चक्कर का पता ही नहीं लगा। वैसे मैं लोगों को दो दो रुपये उधार लैके तेरे ब्याह का बंदोबस्त कर रहा, देखना मैं तेरे लिए सोने सोने नीले नीले गुलाबी गुलाबी कपड़े सवा के गुल्लू शाह के मेले तेल जावगा, मेले तेल जाके उसे पुठूरे खुआवगा, पटे पकौले खुआवगा, पुकाने लाके जाऊंगा। जे ब्याह ने दी कर्ज लेने वाले आ गए तो साढ़े ब्याह के टोटे ही हो जाने ने। मेरी दारियां नस्ती बांधिया मारीे, तू ही मेरे ते शक करन लग पई। कोई गल नहीं, मैनू पता तू उन्नी देर तक मेरे ते एतबार नहीं कर सकती जिन्ना चिर मैं तेरे को रुपया उधार लैके मुड़ तेनू वापस ना कर दिया। मैं क्या
तेरे को 2 रुपये टुटे होंगे। 2 रुपया नु मार गोली, चल तेन नवा तमाशा दिखावा। ओ दुल्ला 2 फुटिया है ना, ओ कदों छोटा ते अकलों मड्डा, ओ टमकीरा जा। आहो आहो उन क्या है? ओ मेरे ना शादी करने वास्ते मेरी मां दी कबर दी मिट्टी सुका रहा है। ते गल सुन, जो ने कबर दी मिट्टी सुका ली ना, उन्ने मेरा पीछा नहीं छड़ना। मेरा ख्याल कहंदा इस टमकीरे दा दाने पानी मुक गया। तू इंज कर, एक बार मैनू मां दी कबर विखा दे, फिर तू वेख दी रो को टमकीरा सुक जाएगा पर कबर नहीं सुकेगी। ते चल चल। तेरा बेड़ा हर कोई कछू घुमया, ओए मेरी मोहब्बत का कुंडा कर रहे हैं। चंगा पुत्रा निबल लेना तेरे नाल भी। ओला छेती नाल इस कबर नु सुका दे, हुण तो मेरे हाथ पैर भी कमन लग पे। मैं केड़े इश्क च पै गया, मेरा खोदन वाला इश्क तो सुनया सी, ओए मझा चलन वाला इश्क भी सुनया सी, पर एक कबरा सुकान वाला केड़ा इश्क ही मौला। पता नहीं इस माई नू जीउंदी जाने किन्ना पसीना आंदा होवेगा, जिहड़ा इहदे मरन दे बाद भी नहीं सुकदा पिया। ओए गौर कंदा छणका करना ही ते परे परे, ऐस कबर ते छटा ना लामी। मालूम होंदा ऐ तेरी मां दी कबर है। शाबाश है भाई शाबाश, तेरे जे बरहु जवान मावां घट ही जमदियां ने। हां ते नाले जिने मां दी खिदमत की थी उन्हें रब नू खुश कीता, जिने मां दी सेवा की थी उन्हू जन्नतुल फिरदास दे विच जगह मिलेगी। ते नाले इस तो इलावा इस दुनिया दे विच उन्हू बागो बागीचे मिलनगे, मेवा मिलेगा फरूट मिलेगा। केड़ा मेवा केड़ा फरूट? अमरूद मिलेगा, सेब मिलेगा, अंगूर मिलेगा, गाजरा मिलनगा, मूलियां मिलनगा, टमाटर मिलनगे। बरखुरदार जरा मेरे वल तक, 1-2 रुपये टुटे होंगे। है नहीं, है नहीं, चल हट। जे नहीं हैगे ते कोई गल नहीं बच्चा, पर वेखे ना मां दी कबर नू हमेशा ठंडा रखना चाहिदा। ओए खन्ना सुआबा, ओ तेरा सत्या नाश होवे, ओ टुटा हो दफा हो, ओए ओए डूब जाए, ओए डूब जाए। जेड़ा तू मेरा दुश्मन दी तीर नाल प्यार करके मेरे सीने ते लाया है, मैनू तुहाडे पैरां दी सां, मैनू माफ कर दे। चौधरी जी हुण अक्कल लई की सोचिया जे? की ओहदे लई की सोचना, हुण ते उहदी तकदीर भी उहदे लई कुछ नहीं सोच सकते। असीं उहनूं ऐसी गुज्जी मार मारीए कि 6 महीने मंजी तो नहीं उठ सकदा। कमाल है, जिहड़ी मार अब्दुल मारदा उहदा असर ते छेती ज़ाहिर हो जांदा। पर चौधरी जी जिहड़ी मार तुसीं मारदे हो ओह हौली हौली ज़ाहिर हुंदी। चौधरी जी तरह खुल के गल करो, चंगी तरह समझ नहीं जाए। ओए हराम दीआं रोटियां खाण वालियां दीआं ज़बानां कम कर, दिमाग नहीं गल ते सिद्धी जाई। दुश्मनी दी अग दोवें पासे इक्को जी, ना अब्दुल शाला नूं मिल सकदा ते ना शाला अब्दुल। मापे अपनियां धीआं लई कदी कदी इहो जिहे फैसले भी कर दिंदे ने जिहड़े ओह मन लैण ते उहनां दी जिंदगी बर्बाद हो जाए। मैं इह फैसला कदी नहीं मन सकदी जिहड़ियां मेरियां सदनां दा खून करके दूजे दी खुशी दा समान बणे। मैं उहनां कुड़ियां चों नहीं जिहड़ियां अपनियां आसां दा जहान लुटदियां वेख के भी उच्ची साह नहीं लै सकदियां। तूं ते हुण उच्ची साह लैण जोगा भी नहीं रिहा अफजल। इश्क असी भी कीता है, इश्क करना बड़ी चंगी गल है, पर इहो जिहा इश्क नहीं करना चाहिदा जिहड़ा बंदे नूं लैके बह जावे। मैं क्या 1-2 रुपये टुटे होणगे, पर दफा हो जा, फिर तैन पै गया दौरा मंगण दा। और बेड़ा तर जा, तू ते मेरे लिए मुनकर नकीर ही हो गया। कमाल हो गई है, टिका खोते तो गुस्सा तो मैं आते मिली शाला नहीं ते बेइज्जती साडी पिया कर दे। चंगा वालेकुम सलाम, दफा आओ मगरों ला सिर पीड़ ले। हुण की हाल है अफजल दा?
अफजल की हालत कुछ खराब ही है मासी जी। मेरा दोस्त जो आया दिल में कुछ अजीब ही खटका लगा है, इसी वास्ते हकीम साहब को दवाई लेन जा रहे हो। मैं क्या मासी जी, मैं तुहाडे कोल एक जरूरी गल पूछनी, पर खुदा दा वास्ता जी ईमानदारी नाल दस दिओ। की गल है पुत्र? एक दो रुपये टूटे हैं होंगे, छेती करो देर हो रही है। रब खैर ही करे, कुल आलिम ते फजलो करम करे। अल्लाह खैर पुत्र, हकीम नु कही चंगी जी दवा दे रहे हैं। फिक्र ना करो मासी जी, तबियत आ रही है। मेरा ना ही चौधरी टिच, जेड़ा मेरी रकम ना देवे मैं उसकी रूह लेना खिच। मैं जनाब मेरी गल से सुनो, और मेरे को जो भी पैसे आए मैं उसे ले वापस कर देंगे। ये चौधरी टिच बटना ये भी गाल विच कानो फाप आया है। अरे मैं भी खल तोलियां को बेच के अपनी रकम वसूल कर लेनी है, ते ओ इनू हर वे सोटियां नाल कुटदे रहणगे। तू ते मलक मौत बन के चंगड़ी जाए। ऐ लै फल ते गला लाओ, मैं तेरे जे निकल बंदे रे कर्जा नहीं रहन देना। हुण ते ठंड पै गई हो बाबा। अरे वाह, आहा बाबा कमाल हो गई है। चौधरी चिचा तू किथे से, मैं तेन लभ लभ के फावा हो गया। सच्ची पूछे ना, जे तू दो दिन मैनू ना ना मिले इंज लगता है जिवे दो सदिया ही लंघ गए ने। अफजल है ना अफजल, आहो अज चार दुनी आठ दिन तो मौत के बिस्तरे ते लेटिया है, ते मैं उदा दोस्त हाँ, मेरा फर्ज है कि मैं उदा दवा दारू करा, पर मेरे को एक टैडी पैसा दिए गा। पर हुण मैं की करा चौधरी साहब, मेरी इस दोस्ती की लाज रख लवो, मैं सारी हयाती तुहाडा इंसान कभी नहीं भुलांगा। ओए मैं भी करा, मैं भी दस एक दो रुपए दे दे दे। चंगा भाई जिथे दो ते उथे चार, ए लै फड़ एक ए दो, ते जिथे चार ते उथे अठ। वाह ए मेरिया दोस्ता, तेरे बारी जावा मथा पूरा कर रहा। इस तुमने ही तो बस जमना ही तेरा है, बाकी तो सब वादियां करना आए ने। अच्छा सलाम अलैकुम। वालेकुम। पुत्र हौसला कर, कदी नहीं संभाल, जेड़ा रोग तू ला लिया वो किसी भी दवा नाल ठीक नहीं होना। शाला दा ख्याल छड़ दे, तू मेरा वो शगना वाला पुत्र है जिदी जवानी दे बोझ दे परछावे दा ख्याल करके मैं अपने रंडेपे दी तपदी दुपहर गुजारी है। मां कदी किसी ने ख्वाबा दे ख्यालां दे पैरे नहीं बिठाए, मेरे कोल अथरुआं विच डुबियां होईयां यादां दे सवा होर की रह गए। मेरे कोलों ये यादां ना खोवो, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। क्यों जिहा गल्लां करन लग पिया मेरे नाल? तेरी जिंदगी ते मेरी जिंदगी है, इंशाल्लाह मेरे सुहाग दे कातिल दी धी ना हुंदी ते मैं वड्डे तो वड्डा मुल दे के वी उहदा रिश्ता लै आणा सी। हौसला ना हार पैण वालो, रब रहमत कर देगा। भरा बिटिया वेख ना पैणा, एक पासे होके मेरी गल सुन लै, इत्थे खलोतियां तेरियां मुश्किलां आसान नहीं होनियां। आ तुर अफजल की जिंदगी में जोड़ा रोग लगा ना वो बड़ा ही कवला ही बालो। शाला दिया यादा मौत के परछावे बन के वे इर्द गिर्द मंडला रही है, ते तू अजे तक अपनी दिल से कायम। मैं अपने दुश्मन की चोली विच अपने पुत्र नु किस तरह पा दिया? कोई पुत्र से लखी से हजारी जग विच टूटिया नहीं मिलते, होश कर अजे वेला ही, नहीं तो याद रख उमर के पछतावे। तू यादा ना खोवो, नहीं तो मैं मर जा। होश कर नहीं ते उमरां दे पछतावे, अथरू ते हाले
गल ना ला के डारों विछड़ी कूंज वांगू नगर नगर कुरलांदी फिरेंगी। एक दीवा कर विच तेरे ओ भी बुझदा जांदा, तन मन तेरा विच हनेरिया डको डोले खांदा, पिंजरा रह जाओ खाली, पिंजरा रह जाओ खाली, पंछी उड़ जाना जे लंग गया ए वेला मुड़ के नहीं आना, पंछी उड़ जाना पिंजरा रह जाओ खाली, पंछी उड़ जाना जे लंग गया ए वेला मुड़ के नहीं आना, पंछी उड़ जाना। दुखां दी सूली ते चढ़ के अपना आप गुआ ले, दुखां दी सूली ते चढ़ के अपना आप आ ले, दर्द गमां दे पांबड़ अपने हंजुआ नाल बुझा ले, सीने दे विच अग्गा लावे दिल दा दाग पुराना, पंछी उड़ जाना पिंजरा रह जाओ खाली, पंछी उड़ जा जे लंग गया ए वेला मुड़ के नहीं आना, पंछी उड़ जाना। जहर प्याला किस्मत देवे अमृत जान के पी ले, जहर प्याला किस्मत देवे अमृत जान के पी ले, ठोकर लगे पर शुकराना मर मर के तू जी ले, फकरा ने गल हक दी कह के दूजे थां तुर जाना, पंछी उड़ जाना। मतलब दी ए दुनिया सारी मतलब दे सब बंदे, मतलब दी ए दुनिया सारी मतलब दे सब बंदे, झूठियां रस्मां झूठियां कसमां झूठ बिछाए फंदे, सच्चा मेरे रब दा नाए झूठा सब जमाना, पंछी उड़ जाना पिंजरा रह जाओ खाली, पंछी उड़ जाना जे लंग गया ए वेला मुड़ के नहीं आना, पंछी उड़ जाना, पंछी उड़ जाना, पंछी उड़ जाना, पंछी उड़ जाना। बालो तू तू तो इन्हां दलीजां नूं पार ना करन दी कसम खादी होई सी, अज चिट्टे दिन तेरे पैर मेरे घर दे अंदर किस तरह आ गए ने। अज किसे भी रोशनी ने मेरा रस्ता नहीं रोकिया, अपने घर दियां दलीजां तों लै के इस घर दियां दलीजां तक मौत दे हनेरे विच ठोकरां खांदी होई आई हां। खुल के गल कर, मैनूं तेरी गल समझ नहीं आई। अज मानता ते सुहाग दी लड़ाई विच मानता जीत गई है, सुहाग हार गए, मैं अपनी अफजल निशाला का रिश्ता लेना आई हां। बालो जेड़ा बदला तेरा पुत्र आज तक मेरे को नहीं सी ले सकिया, तू मेरी धी नू अपनी नूह बना के लेना चाहनी? नहीं नहीं, मैनू पैदा करने वाले की कसम शाला नूह बन के नहीं, मेरी धी बन के मेरे को रहेगी। मैं तेरे अगे चोली फैला दी है, मैनू खाली ना मोड़ी, ए मेरे पुत्र की जिंदगी की मौत का सवाल है।
अच्छा ते तेरे पुत्र की जिंदगी ने तेरिया अखा तो गुरूर की पट्टी ला दी है। कोई गल नहीं, अज तक तू इनकार करके मेरा तमाशा वेखती रही, हूं मैं इनकार करके तेरा तमाशा वेखागा। मैं तेरे को मुल मंगागा जरा तू दे ना सके। तू नहीं दस, मैं हर कीमत देनी तैयार हाँ। मैं अपने पुत्र दी खुशियां खरीद लाई, अज महंगे तू महंगा सौदा भी सस्ता ही लगेगा। ते ए गल ते लै फिर तू हूं मेरी गल सुन, दो सूए जोड़े सवाल है, एक जोड़ा पा के तू मेरी धी नूं अपने घर लै जा, ते दूजा जोड़ा पा के तू मेरे घर आ जा। पुत्र दीयां खुशियां खरीदन वाली है मेरी शर्त सुन के चुप क्यों कर गई है, ते जा फिर पुत्र जाके सलाह कर लै। मैं ते मास ते बुद्ध दे बदले मास का बुद्ध चाहिए। मैं मंजूर मां जी, तुहानू मंजूर है पर मैनू मंजूर नहीं। मैं तुहाडे वजूद ते सुहाग दे अंगारियां दा कफन पा के अपने मत्थे ते बेगैरती दा सिरा नहीं बन सकता। पुत्र ते जम दे पिओ दी पग ते मां दी दुपट्टे दी हिफाजत लई नहीं, ते जिहड़ा पुत्र पिओ दे कातल दे सामने अपनी मां दा सिर नंगा करे उह सब तों वड्डा दोष की है। तुसीं इत्थों छेती चलो मां जी, तुसीं इत्थे जिन्ना चिर खलोते रहोगे मैं उन्ना ही गुनाहगार होवांगा। पुत्र मेरी गल ते सुन, तू सुना धी की इज्जत दिया व्यापार जा, जे तिया का मुल वटना हो पग का छम देखने वाले आतन कि यह बेगैरत बाबले जिन्हें धी की जवानी से अपने बुढ़ापे का कफन पा दिता। बकवास बंद करो, तू मैं नहीं जानता। वे तेरे जे बेगैरत कौन नहीं जानता, तो मैं तो तेन होर भी चंगी तरह जानना। वो इस वास्ते कि तू मेरे प्यू के खून में नस रंगे ने, तो हूं तू अपने प्यू के खून का बदला लैन लिया है। मैनू इस बुढ़ी मां की मानता हाथ नहीं चुकन देती, नहीं तो मैं तेन दस दिता कि मेरे बाजुआ कि जोर है। तेरे वर्गे दस अकबर खान हो मैं उन्होंने गाटे ला लिया। बस पुत्र बस, चल गाटे ला माई खैरा मेरे नाल आके गल ना करती तो मैं किसी नूं मूंह खान जोगा नहीं सी रहना। तुसां ते अपनी मामता का सिर उच्चा कर लेना सी, पर मेरी गर्दन हमेशा वास्ते चुक जानी सी। पुत्र दी खुशी तो वड्डी कोई खुशी नहीं हुंदी असल। कदी कदी मां अपने पुत्र दीयां खुशियां खरीदण लई अपनी जिंद वेचण वास्ते भी टुर पैंदी है। मैं ते तेरी जिंदगी दी भीख मंगण गई सां। मंगण वालियां दी झोली हमेशा खाली रहिंदी है मां। मैं अकबर खां कोलो अपने प्यू का बदला भी लै सकता सां, पर तुहाडे बुढ़ापे नूं अपनी मौत का रोग ला के गुनाहगार नहीं सां होना चाहुंदा। जिउंदा रहो पुत्तर, रब तैनू कदी भी तत्ती वाह ना लावे। मां, तेरा मेरा मेल उन्हां चिर नहीं हो सकता जिन्हां चिर शाला ते अफजल दा मेल ना होवे। ओए ते दोवें बेवकूफ है ने, उन्होंने तो लैला ते फरहाद मार का इश्क शुरू कर दिता है। हालांकि तैनू पता है कि अजकल दे कारोबार जमाने में इहो जिहा फौलादी इश्क नहीं चलता। जे ये गल है ते फिर फुट्टा खा, मैं भी कसम खाधी हुई है जे ओह दोवें मिलणगे ते मैं भी तैनू मिलांगी। ओए असां कदों नहीं खाधी हुई, जिनी तेन शाला प्यारी है ना उस तो चार हिस्से बच के मैं अफजल प्यारा है तो गल्ला की पे करनी है। एक काम से बड़ा ही मुश्किल है, पर मैं तेरी सो एमेल में करा के ही छड़ांगा। मैं क्या डरिए, मैंने कोई गल याद आ गई है। मैं क्या तेरे को दो रुपये टूटे होंगे? जेड़े दो रुपये पहले ले सन ओ ते वापस कर। ओए तू दो रुपये होर दे दे, चार रुपये कट्ठे ले लई तेरे भी किसे काम आणगे। मैं पता है तू बड़ा हेरा फेरी बंदा है। आखी मैनू हेरा फेरी बंदा आखी? खबरदार मेरी बदनामी ना करया कर, आज तो तेरी मेरी कट बस। वालेकुम अस्सलाम। ए मेरे हाथ नहीं अफजल दे हाथ ने, अफजल दे हाथ नहीं बल्कि सारी दुनिया के आशकां दे हाथ ने, जेड़े वेले कु वेले अपने सजणां दे अगे जुड़दे ही रहिंदे ने। अदीए ओए ते फिर दसदा क्यों नहीं? जे ऐ गल है ते फिर इधर वेख, ए मेरे हाथ नहीं शाला दे हाथ ने, ए शाला दे हाथ भी नहीं बल्कि कुल आलम दीयां औरतां दे हाथ ने। उन्हां औरतां दे हाथ जिहड़ियां पैदा ही मर्दां अगे हाथ जोड़न वास्ते हुईयां ने। शाला ने रब का वास्ता दे के आख्या
कि मैं मरन तो पहले अफजल का मुंह वेखना चाहनी हां। ओदी हालत एडी खराब है। इहो बकवास ते मैं भी पिया होए दुश्मन का भी मुंह वेखन चले जांदे ने। शाला ते फिर भी तेरी जानो जिगरे। और तू ते मैनू ए खबर सुना के डाढ़ा ही परेशान कर दिता है गामी। परेशान ते मैं भी बहुत हां, पर मैं क्या नहीं रहन दे। तू अगे बहुत परेशान है, पहले तेरी परेशानी दूर करने का बंदोबस्त करना चाहिए। आईने तक दूर क्यों पई? एदा जवाब मेरे को नहीं, अपने दिल को पूछ। मेरी जबान से तेरे सामने खुली नहीं सकती। ताने ते खैर देंदे ने शाला, अपने ते जख्मा ते मरम ही रखते हैं। मैं तेरे जख्मा ते की मरम रखना है? मैं ते आप ही जीवन दी जाने कबरे पे रही। मेरे फर्ज दी मजबूरी दा ख्याल कर शाला। ओ केड़ा पुत्र है जड़ा अपनी मां दी इज्जत दे बदले अपनी मदद सौदा करेगा? साडियां बुजुर्गां ने अपनी दुश्मनी दी गल साडे अगे खड़ी कर दित्ती है। मुहब्बत करन वाले जिंदगी दा पेंडा हत्था विच हाथ पा के पूरा कर देंदे ने शाला। रब साडे दिल दीयां मुरादां जरूर पूरियां करेगा। सारा बंदोबस्त हो गया ही चाचा, चौधरी खुदाबख्श ने मुजरा करान दा वादा कर लेता है। गल ठीक हो गई ना, हुण ते असल दा घुट परे जाएगा। उठ के ते नाग बन गए।
शाना, तू ऐसे लेके कितों आई? मैं जरा कुछ नहीं देखा था। जवान ती दे प्यो दी अखा एडिया नहीं नहीं होंदिया जिदिया तू समझ बैठी। छेती दस कितों आई? कितने मेरी संग गई था, तुसी मेरी गल का यकीन कर लो। जवान ती दी गल्ला ते यकीन करने वाले मापिया की इज्जत गलिया के कखा वांग रुल जाती है। मैं तैन पुछना वा, रात दे सनेरे तैन अकबर खान की हवेली दिया उच्चिया कंधा टप्पन की जरूरत किस तरह हुई? बोल दे क्यों नहीं, जवाब क्यों नहीं देंदी? चुप रह के तू मेरे शक नूं होर पक्का कर रही है शाला। मैं तैन मैं आखिर यो अड़गामी अज ते बहुत सारे लोगों ने दिल खोल के चंदा दिता है, कमाल ही हो गई है। पर फिर भी दो रुपये की कसर रह गई है। मैं क्या जालमा मेरे वाल तके ना, तेरे को दो रुपये टूटे हो गए। मेरे घर में चोर आ गया है। ओए नामुराद कमीने, तू मेरे घर के बर्तन क्यों खड़का रहा है? ओए चोरा, ओए चोर दे पुत्रा, ओए ओए मालूम होंदा तेरी मां कह के तेनू मेरे घर भी ले आई है। तेनू पता होना चाहिए कि मेरे हाथ में अजोर तलवार है जिन्हें पानीपत के मैदान में खून दिया नहरा मगा दिते सन। सुने जे तू अपनी जिंदगी चाहे तो चुपचाप अपने हाथ खड़े कर ले ते मेरे सामने बाहर आके ते मैं ऐसे मिले। रब ने चोर नु कुत्ता बना के बाहर कट दिता है, नहीं ते मैनू अपने हाथ ये खून नाल रंगने पैने सन। बच गया मेरे को। हांडिया और मेरा लकिया और मेरा लपाया कुत्ता।
ਇਹ ਕੁੱਤਾ ਡਾਕੂ ਸੀ ਔਰ ਮੇਰਾ ਭੱਜਿਆ ਲੈ ਗਿਆ ਔਰ ਮੇਰੇ ਲੁਕਾ ਲੈ ਗਿਆ ਹਾਏ ਕੁੱਤਾ ਹਾਏ ਡਾਕੂ ਹਾਏ ਕੁੱਤਾ ਹਾਏ ਡਾਕੂ ਔਰ ਮੇਰਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਹਾਏ ਕੁੱਤਾ ਹਾਏ ਡਾਕੂ ਆਇਆ ਜਰਾ ਮੇਰਾ ਮੇਰਾ ਗਾਲਾਂ ਮੇਰਾ ਆਇਆ ਔਰ ਕੁੱਤਾ ਤੇ ਡਾਕੂ ਬਣ ਗਿਆ मैं तेन उस काठी च नहीं जान देंगी तुम मैं इजाजत तो दो मां जी मैं अज उन्हां लोकां नूं जाके वेखांगा जिहड़े पहली बारी वोटां लई इकट्ठे होके कुछ चंगी गल सोचण लगे इहो जी एक कड़ी खुंझा के मैं 15 वरिआं तों अपने सुहाग दा मातम पई करनी आ किधरे ना होवे अज तों बाद सारी उम्र लई मैं तेरियां उड़ीकां च दफन हो जावां तुसीं फिक्र ना करो मां जी मैं अज परिया विच जाके उन्हां लोकां दीआं अखां विच अखां पावांगा नहीं पुत्र नहीं मैं तैनूं नहीं जान दियांगी मैं तैनूं अपनी मानता दा वास्ता दे के तेरा रस्ता रोक लांगी इहो जिहीआं गल्लां कर मानता दी अजमत नूं लाज ना लाओ उन्हां मावां नूं याद करो जिहड़ियां मावां अपने पुत्रां कोलों सीने विच गोली खाण दा वादा लै के लड़ाई ते भेज दिंदियां साडे पिंडां दे झगड़िआं ने जिहड़ी सूरत इख्तियार कर लई है उन्हां ने सरकार नूं भी गौर करन ते मजबूर कर दिता है इसलिए उन्हां मामलों नूं सुलझाउण लई साडे इलाके दे अफसर मलक रब नवाज साहब तशरीफ लियाए ने यह जो कुछ फरमाणगे मैनू उम्मीद है कि उन्हां गल्लां ते तुसीं अमल करोगे बजुर्गो ते भराओ हकूमत दे कागजां दे विच जिथे जिथे इस पिंड दा नां आउंदा है उहदे दुआले बदनामी दा एक गोल दायरा लगा हुंदा है ते बदनामी दा बायस ओह कतल ने जिहड़े इस पिंड विच हर इलैक्शन दे मौके उत्ते तुसी एक रसम दी तरह करदे हो इलैक्शन तुहाडे जमीर दी आवाज़ है ते इस आवाज़ नूं हुकूमत तक पहुँचाण दे वास्ते तुसी अपने विचों एक बंदे दा इंतखाब करदे हो तुहानूं सोचना पवेगा तुहाडे जमीर दी आवाज़ तुहाडे घरां नूं क्यों उजाड़ना चाहुंदी है जवाब दिओ बोलदे क्यों नहीं साहब जी जब तक ये लोग हिक नाल हिक ला के दिलां दे क्रोध नहीं कढ़णगे कतल हुंदे रहणगे ते दीवे बुझदे रहणगे जनाबे आली ਇਹ ਕਤਲ ਮੁੱਕ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜੇ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਅਫਜ਼ਲ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਆਪਣੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੱਫੀਆਂ ਪਾ ਲਵੇ ਜੇ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਇਹੋ ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਤੇ ਅਫਜ਼ਲ ਖਾਨ ਨੂੰ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੱਫੀਆਂ ਪਾ ਲੈਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਉੱਠ ਕੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਨੇਕੀ ਦੇ ਕੰਮ 'ਚ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਅਕਬਰ ਖਾਨ ਵਹਿਮਾਂ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਵੇਖ ਅਫਜ਼ਲ ਦਾ ਸੀਨਾ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲੱਗਣ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਬੇਕਰਾਰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਹੋਲੀ ਕੀ ਨੇ ਤੋ
आराम पाजी, मैं सब समझना ते जानना, आखर तुसी शरीर दे वक्त च मेरे काम आए सो, मैं ते चाहना कि जल्दी तो जल्दी तुहाडा कर्जा उतार, तुसी मेरे ते यकीन करो कि मैं बड़ी ईमानदारी नाल तुहाडी कौड़ी कौड़ी चुका देंगा। बादशाह तुसी मेरे वल जरा गौर नाल वेखो, मेरे दबदबे नूं ध्यान मारो, आखर मैं शरीफ माई बाप दा धी पुत्र हैगा, कोई चक्का ते है जी, नाले तुहाडे पैसे बैंक च पए ने बादशाह, सारे पिंड विच मेरे जा लैण देण दा खराबे नहीं होया, कर्जा वापस करने वास्ते अफजल नूं पहला अपना, जिस वेले अफजल मैनूं मिल जांदा है उहदे कोल लाके मैं तुहाडी कौड़ी कौड़ी चुका देंगा, गल मुकी ते झगड़ा चुका। ओए इस चक्करबाज दीआं गल्लां ते ना आना, जिहड़ा इहदीआं गल्लां ते कन्न धरेगा हमेशा हमेशा लई मारिया जाएगा। इस वास्ते एदे मुंह च रुमाल दियो ताके गल्लां करनियां ही बंद कर दे। जे तुसी मेरे मुंह च रुमाल दे दिता ते मेरा साह कुटिया जाएगा, जे मेरा साह कुटिया गया ते मैं मर जाऊंगा, जे मैं मर गया ते तू फांसी चढ़ जाएगा, जे तू फांसी चढ़ते इन्हां दे छोटे छोटे बच्चे भुखे मर जाणगे। ओ कुछ खुदा दा खौफ कर चौधरी, एदा जुल्म ना कर, इन्हां दे छोटे छोटे बच्चा ते तरस खा। क्यों जी भाजी ने झूठी गल कीती है? ओए बकवास बंद कर, अज असी तेरे को अपनी रकम नहीं छड़नी। ओए ओए भरावो मुसलमानों, मैं खुदा नूं हाजर नादर जा के कहना वा कि मैं तुहाडियां अगलियां पिछलियां सारियां रकमां चुका देंगा। ठीक है चौधरी, जिथे इन्ने दिन लंघ गए ने अज दा दिन भी वेख लैने। ओए चक्रम दीआं गल्लां च ना आउणा, इहने ते मल कोल मौत कोलों ही उधार लैण तों नहीं टलना। ओए इस मरदूद मोटे कुपे दीआं गल्लां च ना आउणा भाई जान जी, ते अज तुसी माई बरकत दे घर आ जाणा, अपनी फसल रकम छुड़ा जाना। मैं सच कह रहा जे, मैं कभी झूठी गल नहीं की, मैं लैन देन बड़ा पक्का खरा ते खरा नहीं है जे। टूटे हो गए करमा मारिया, हुण ते काम छड़ दे। तू एक बारी साण वाले तूफान तो बचा, फिर मैं कभी किसी को उधार नहीं मंगागा। पर हुण ते तेनू पहला उधार मुकाना ही पेगा। मुकाना ही पेगा? गल की हो गई है बे, की गल्ला करी जा रही है? चाचा अज ते बड़े पागा वाला दिन चढ़िया है। आहो अब्बा गल की है,
पार्टी तक जल्दी सुलह हो गई है ना, हूं तो दुश्मनी दिया सारिया कंधा डिग पईया ने। मैं तो सुनिया इन्होंने दोवे ने उसे जत्थियां भी पाई। ओए कमलीए, सुलह ते जंग सिर्फ अपनी मर्जी नाल होंदी, दूजे की मर्जी नाल नहीं। नाले जफ्फियां सियासी जफ्फियां ने जिहड़ियां असीं परियां च बह के पाईआं ने। चाचा तू अपनी गल कर, दूजे दा नां क्यों लैना? मालूम होंदा है तू ते अफजल नूं नाल ला के भी अपना दिल साफ नहीं कीता। तैनूं एक पता होई मैं तेरी जबान खिचड़ा। चुप कर जा दारजी, तू इस बाबल सामने जबान की खोल ली है जिहदे मूँह विच दो जबाना ने। एक ओह जबान जिहड़ी परियां च बह के बोलदी है, ते दूजी ओह जबान जिहड़ी सिर्फ तियां ते रो पांदी है। बकवास बंद करो कमीनियो। रब सानूं इस कमीने घर च चुकी लै जिथे असी तियां बन के नहीं बकरियां भेड़ा बन के बधिया हुई। बकवास बंद कर दारजी। ओए मेरा नाम है चौधरी टिच, जेड़ा मेरा माल ना देवे ओदी रूह लैना हुना खिच। भराओ मरण वाला से मर गया है, हुण तुसी की लैन आ गए हो? असी अपनी रकमां वसूल करनियां ने। ओए बंदे ते काहदा करदा, जेड़ा दुनिया ही छड़ गया ते ओदे पल्ले की रह गया। कुछ तो खुदा दा खौफ करो। मैं तरस खान वाले दिन जमिया ही नहीं, मैं पैसे दे के कदी माफ नहीं कीते। मैं अपनी रकम माफ की, मन ते अपनी मौत याद आ गई। पर मैं तेरा कफन वेच के अपनी रकम वसूल करांगा। ओए एडा मरदा क्यों जाना चौधरी, एडा औखा तो रकम इथों ला ली। माफ कीता हुण ते तू भी मन जा चौधरी, क्यों अजाब मुल पिया लेना है। अच्छा फिर मेरे वालों भी करजा माफ। वालेकुम सलाम या अहल القبر। ओए तू तो मर गया थे, तू किवें क्यों पिए? ओ मैं नहीं सा मोया, तुहाडियां रकमा मर गईयां ने। ओए तू सानू चक्कर दित्ता, मैं तेरे हड्डां विचों पैसे कढ लांगा। ओए केड़े पैसे, जा जिधर गईयां बेड़ियां उधर गए मला। ओए इन्हां भरावां दे सामने तू पैसे माफ नहीं कीते पिया। मैं क्या जरा मेरी गल ते सुन, तेरे को 2 रुपये टुटे होंगे। 2 रुपये? दारी आज मैं बड़ा खुश हूँ, मैं बड़ा बड़ा मारका मार के आया। तेरी ते सारी जिंदगी उधार मंगनी गुजरनी है, तू केड़े मार के मारने ने। ओ चलिए उधार मंगना कोई कमाल नहीं, उधार लेके ना देना जड़ा ना सब तो बड़ा कमाल ही। आज मैं अपनी सारिया सामिया नु चक्कर दे के ना अपने कर्ज माफ कराया। हुण दस हुण सानू मन्नी है कि नहीं? नहीं वेड़िया, हाली ते दुल्ला साडी मोहब्बत दी कब्र ते बैठा होया है। दुल्ला लै फिर दारिये, आज तू अपने ताबेदार दा एक होर कमाल देख, चक्कर देख ते मंत्र देख। चल मेरे नाल। मैं क्या तारीए, बस तिना 4 दिन की गल है, इस मजनू ने झाड़ू ने बोकर बन जाना। मैनू ते बेचारा 2-4 घड़ियां का परौड़ा नजर आंदा है। मरिया नहीं, शहीद मुहब्बत। दरअसल मजनू दे फुफड़ दे खानदान दे विचो एक लड़ी लगी आ रही थी, जड़ी इत्थे आके टूट गई। हाय ला हुण की होवेगा? तेरे मेरे ब्याह दी गल पक्की होवेगी। ठहर जा। ए की करन लगा है? अदी जेब 2 रुपए टूटे जरूर होंगे,
ਦਾ ਫੱਕੜ ਆਸ਼ਿਕ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਪੱਖਾ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਆਏਗਾ। अपनी बड़ी पुरानी बकरी है माफ करो जी वह अपने बड़े मेहरबान कदरदान है चाचे ने शाला का रिश्ता न्यासपुर के बुढ़े चौधरी कैम दी नल कर दिता है ओदे ते ब्याह दी तारीख भी मुकरर हो गई है। ऐ नहीं हो सकदा दारिए कोई अकलमंद पियो अपनी धी दा सुहाग मौत दी चोली विच नहीं पा सकदा। चाचे ने वट्टे दा रिश्ता कीता है शाला दी डोली कैम दिन दे कर जाएगी ते कैम दिन दी धी डोली च बह के अकबर खान दे घर आ जाएगी। हाय हाय अकबर खान दी बेड़ियां च वट्टे होए ओ टक्का ते वट्टे दे रिश्ते तो बाज नहीं आता पर मैं क्या मैं वेख लांगा पर अपने वेड़ियां शहनाइयां दी आवाज ओदे कन्नां च नहीं पैण देंगा। तू जो मर्जी कहो हूं तो मैं तेरे ब्याह का बंदोबस्त करके ही रहा मेरी यह भी गल मान लो ओदी शादी हो ही जान दो। शादी नहीं हो सकती मेरे वर्गे बहादुर जिन्हें मुठियारा नाल प्यार करते ने उन्होंने डोलियां दूजे बंदे नहीं चुक सकते। मैं लाशों से पैर रखता हो शाला की डोली तक जावांगा। राजा मालवी साहब क्यों नहीं आए? बस जी वो दस मिनट तक पहुंच जाते हैं।
चौधरी सब अपनी इज्जत जेड़ी तेरे भतीजे दे उठों लुटी चली सी। खानू ने मेरी इज्जत नू हाथ पा के अपनी मां नू आवाज दिती। ए तेरी नहीं सारे पिंड की इज्जत है चौधरी। पिंड की इज्जत से हरफान तो पहले साढ़े जवान कुर्बान हो जाते होंगे। हुण ते अपनियां अखां तो जिदां दी पट्टी खोल के खरे ते खोटे दी पछाण कर अकबर खां। जितिया ये पछाण तां नहीं मेरी गैरत दा सवाल है। ये फैसला बदल के मैं अपना सिर नीवा नहीं कर सकता। गैरतमंदां दे आ वैरिया गैरतमंदां दी धीआं दे ज्यों ज्यों कद उच्चे होंदे जांदे ने उहनां दे घरां दीआं कंधां वी उच्चियां होंदियां जांदियां ते सिर उहनां दे झुकदे जांदे ने ते तेरी धी दा ज्यों ज्यों कद उच्चा होंदा जांदा है तेरे घर दीआं कंधां नीवीआं होंदियां जांदियां ते तेरी गर्दन उच्ची होंदी जांदी। जबान बंद कर दित्या। जिते दी जबान ते बंद कर दित्ती चाचा पर अज तेरे कोलों दर दी जबान बंद नहीं होनी। जुल्म दी मैं एक बाबल दे जुल्म दा ओह वार रोकण आई हां जिहड़ा वार पहली कुड़ी रोक लैंदी ते इस पिंड दीआं लखां धीआं विआह दे जोड़े पा के ना रोंदियां। मैं तेरी जबान खिच लां। सच्चाई दी आवाज सुन के घबरा क्यों गया है? मैनू सारियां गल्लां कर लैण दे जिहड़ियां इस पिंड दी किसे धी ने अज तक अपने बाबल नाल नहीं कीतियां। मैं दसना चाहनी हां असी ओ धीआं वा जिन्हां दे हत्थां च सुहाग दीआं मेहंदियां बलदियां ने ते अखां विच कदले रोंदे ने। वड्डिया दे सामने अखां पाड़ के गल करन वाली ये जबान तरा दे अगो गल ना करी। धी दे वट्टे विच अपना रिश्ता करन वालिया तू अफजल नूं शाला दे रिश्ता इस वास्ते नहीं सी देंदा कि ओ वट्टे विच तैनूं कोई रिश्ता नहीं सी दे सकदा। अज मैं अफजल दी भैण बन के तेरे सामने खड़ी हां। जा अपने मत्थे ते तेरा बन लै ते मेरे वजूद ते सुहाग दा कफल पा दे। शाला नूं डोली च बिठा के अफजल दे घर भेज दे ते मैनू डोली च बिठा के अपने घर लै जा। दारिए जे मैनू भरा आखे ते मुड़ के वट्टे वाली गल ना करी अव्वल ते आसमान डिग पैगा नहीं तां तकड़ी कंब जाएगी। दारिए वे उजड़ी हुई सुहागर दिया बेदर्द बाबला मेरे नाल अख मिला के गल कर। मैं ते वोटी बन के तेरे सामने खड़ी हाँ। खुदा दा वास्ता चुप कर दारिए नहीं ते दुनिया तो भरावां दी गैरत ते पैरां दा मान हमेश हमेश वास्ते उठ जाएगा। अफजल तू ते दुश्मन दी इज्जत वापस करन आया सा पुत्रा इत्थे की आस ला के खलो रहे? तेरे पुत्र ने अज ओ काम कीता जेड़ा इस पिंड दीआं आउण वालीआं नस्लां वी याद रखणगीआं। नस्लां ते जरूर याद रखणगीआं पर इस पत्थर दिल पिओ ते कोई असर नहीं होना। जेड़ा अपनी गैरत दा गल अपने हत्थां नाल कुट के ओहदे कफन दी पग बन्नी फिरदा। बालो बाबल अखवान वाले बाबल बन के क्यों नहीं वखाने तुसी इन्हां दा मुल वटना सी ते फिर जमदिया नूं जहर क्यों ना दे दिता? वे इन्हां ने ते हमेशा ही ताड़ियां अखां नाल वेख्या ते तुहाडे ही कन्नां नाल सुनिया पर तुसी किन्ना चिर इन्हां दी इज्जतां दे साधे करदे रहोगे? भैन बालो एक बारी फिर आख अकबर खां मैनू अपने कन्ना ते यकीन नहीं आया। मेरे गुनाह माफ कर दे भैन बालो मैं हुण अकबर खां नहीं एक धी दा प्यो बन के तेरे अगे झुक गया वा। मैं तेरे नाल वादा करना वा इस पिंड च इलैक्शन तो कभी कोई झगड़ा नहीं होगा। कभी कोई प्यो धी दे वट्टे च अपना रिश्ता नहीं करेगा। जे किसी ने धी दे वट्टे च अपना रिश्ता करन दी जरूरत कीती ते मैं उहदे सामने दीवार बन के खलो जावा। हुण ते मेरी धी नूं अपनी नूह बना लै भैन बालो। भैन आखे ते भैणां दे हुंदिआं होइआं भरावां दे सिर कदे नंगे नहीं रह सकदे। मैं अपने अफजल दा विआह शाला नाल जरूर करांगी। ऐ विआह नहीं हो सकदा। ओए ओ क्यों नहीं हो सकदा? सकदा कि तुसीं मैनूं ऐ तां दस्सिआ नहीं कि मेरे वाली मैनूं बंदोबस्त किस तरह होवेगा। मैं करांगी पुत्तर। अच्छा फिर ते गल मुक गई। लो बई साडे वाली मेरा बंदोबस्त।